This is me, Gunesh Kumar Temre, and in today's class of artificial intelligence, we have to go for the topic forward chaining in artificial intelligence. So particularly, first we have to find out what are the reasoning or chaining techniques in artificial intelligence. So there are mainly two ways to perform chaining in artificial intelligence, which are as follows. The first chaining technique is a forward chaining. So this is what a inference strategy which starts with the initial state and attempt to reach up to the goal state. And we have second chaining technique, which is called as a backward chaining. So here we attempt to prove the hypothesis by gathering the supporting information. So whenever we are performing a backward chaining, at that time we will start with the goal state and we will try to reach at the initial state. In this way, in a forward chaining and in a backward chaining, the mechanism is totally reverse. So here, as far as today's class is concerned, we have to understand how does we can perform forward chaining with respect to an example. So first, we have to find out the working principle for forward chaining. So it begins with a set of known facts, derive new facts using the rules whose premises match the known facts, and continue this process until a goal state is reached or until no further rules have premises that match the known or derived fact. So particularly in forward chaining, we have to start with the initial state and we have to reach up to the goal state. And during this, what we have to do? We have to try to match the contents of working memory with the content of knowledge base. Particularly in a knowledge base, there may be the several rules which have to store. So graphically, agar dekha jaye, so from a user, we will get the case facts and we have to store this case fact into the working memory. And whatever the domain knowledge will be there, that domain knowledge will be stored inside the knowledge base. So whenever we have to perform the forward chaining at that time, we have to start with the known facts, which will be into the working memory. And then we, the help of inference engine, we have to perform the matching of content of knowledge base with the content of working memory. So at that time, we have to check for the various rules which are applicable. And if there will be any rule whose all premises will get matched with the content of working memory, then we have to fire that particular rule and we have to add the conclusion into the working memory. Such kind of working principle we have to follow during this forward chain. So first we have to understand the flowcharts of forward chain. The very first, we have to insert the information into the working memory. तो यूजर से जो कुछ भी डेटा हमारे पास मिलेगा, दैट डेटा वी हैव टू स्टोर इनसाइड वर्किंग मेमोरी. देन वी हैव टू सेलेक्ट रूल वन फ्रॉम द नॉलेज बेस एंड देन वी हैव टू चेक फॉर द मैचिंग इन बिटवीन ऑल द प्रीमाइसेस विद द कंटेंट ऑफ वर्किंग मेमोरी. तो इफ ऑल द प्रीमाइसेस ऑफ एनी रूल विल गेट मैच विद द कंटेंट ऑफ वर्किंग मेमोरी, देन वी हैव टू ऐड द कंक्लूजन टू द वर्किंग मेमोरी एंड देन we have to go for the another rule. If all the premises are not matching with the content of working memory, in that scenario, we have to check whether any another rules are available with us. So if rules will remain, then we have to select one of the rules from that remaining rules. And once again, we have to check with the next rule. Once again, we have to follow the same mechanism. With this next rule, once again, we have to check whether all the premises are matching with the content of working memory. And if all the premises from a given rule will get matched with the content of working memory, then we have to add to the conclusion. So this cycle we have to repeat continuously. And if our rules will not remain, in that situation, we have to stop. So this is what the flowchart for the forward chaining mechanism. And now we have to understand this forward chaining with respect to one problem. So for simplicity, I have taken one example of medical diagnosis over here. So here we have some system rules, means what are the contents of our knowledge base. So particularly into our knowledge base, there are total three rules which we have stored, rule one each. If the patient has a sore throat and we suspect a bacterial infection, then we believe that patient has strep throat. This is what a rule one. Then we have next rule, that is rule 2. If the patient's temperature is greater than 100,
then patient has fever. And we have third rule, if the patient has been sick over a month and the patient has fever, then we suspect a bacterial infection. In this way, three different rules are there which are stored into our knowledge base. And we have a patient, and this particular patient is providing some fact to us, and the facts are the patient having temperature 102, the patient has been sick for 2 months, and the patient has sore throat. So such kind of three symptoms which we have collected from the patient, and whatever you can see on the left hand side, which are the rule base, and whatever you can see on the right hand side, all these are the symptoms which we have collected from the patient. And now with respect to this particular input, we have to go for the medical diagnosis. So very first, whenever we have to apply the forward chaining, the process will be as follows. Whatever the contents or whatever the facts are provided by the user, all those facts first we have to insert into the working memory. And then we have to select the first rule from the knowledge base, and then we have to perform the matching in between the content of working memory and all the premises from rule one. If all the premises will get matched, then we have to fire that rule one, and we have to add the conclusion to the working memory. Otherwise, if all the premises are not matching with the content of working memory from rule one, then we have to check whether another rules are remaining or not. So we have to follow the same mechanism with the next rule, where we have to match all the premises from next rule with the content of working memory. And whenever all the premises will get matched, then we have to add the conclusion. Otherwise, once again, we have to go with next rule. And if rules will not remain, then we have to stop. So such mechanism or such process we have to apply during forward reasoning. And same mechanism now we have to apply for a given database and given symptoms. So here, whatever the symptoms are provided by the patient, we have to store into the working memory. The patient ने जो हमको symptoms provide किए थे वो symptoms क्या थे? तो total तीन symptoms थे. पहला symptom था patient temperature is 102, patient has been sick for 2 months and the patient has sore throat. इसलिए आप देख सकते हैं कि working memory में हमने ये तीनों के तीनों symptoms add कर दिए. तो these are the contents of working memory. Then हमारा नॉलेज बेस, तो हमारे नॉलेज बेस में ऑलरेडी तीन रूल्स है जो कि हमने डोमेन नॉलेज से लेके रखे हैं. तो रूल वन, रूल टू या रूल थ्री क्या है, तो उसके डिटेल्स आप देख सकते हैं. रूल वन है, इफ द पेशेंट हैज सोर थ्रोट एंड वी सस्पेक्ट अ बैक्टीरियल इन्फेक्शन, देन वी बिलीव पेशेंट हैज स्ट्रेप थ्रोट. सेकेंड रूल है, इफ द पेशेंट्स टेम्परेचर इज ग्रेटर देन 100, देन पेशेंट हैज फीवर. जबकि थर्ड रूल है, इफ द पेशेंट हैज बीन सिक ओवर अ मंथ एंड द पेशेंट हैज फीवर, देन वी सस्पेक्ट अ बैक्टीरियल इन्फेक्शन. नाउ with respect to this input and this knowledge base content, we have to go for the forward chaining. तो जब कोई भी forward chaining हम apply करेंगे तो हमें करना क्या है? तो forward chaining apply करते हैं, सबसे पहले तो हमें rule one लेना है, और rule one के जितने भी premises हैं वो सारे के सारे premises को content का working memory के साथ match करना है. अगर सारे के सारे premises match अगर हो रहे तो फिर rule one को हमें fire करना है. अगर सारे premises match नहीं हो रहे तो then we have to go for another rule. And we have to apply the same mechanism with another. So इसी process को हम apply करेंगे, and that's why here we have cycle one. So very first in cycle one we will select rule one. तो अभी rule one क्या है हमारा? तो rule one आप देख सकते हैं, rule one है यहाँ पे दो premises है. पहला premise है the patient has sore throat, and second premise है we suspect the bacterial infection, and that's why rule one में का premise one सबसे पहले लेंगे, and premise one is the patient has sore throat. तो चेक करेंगे पेशेंट हैज सोर थ्रोट, ये वाला कंटेंट हमारे वर्किंग मेमोरी में है क्या? आप देख सकते हैं थर्ड वाला फैक्ट, द पेशेंट हैज सोर थ्रोट, दिस इज इंक्लूडेड इनटू वर्किंग मेमोरी एज सिम्टम्स नंबर थ्री. तो पेशेंट हैज सोर थ्रोट, दिस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन इज ऑलरेडी नोन टू द वर्किंग मेमोरी, एंड दैट्स व्हाई हियर वी हैव टू, देन वी हैव टू गो फॉर अनदर प्रीमाइस. अब सेकंड प्रीमाइस की बात करेंगे, तो सेकंड प्रीमाइस क्या है? वी suspect the bacterial infection. So now we have to check whether this particular premise is known to the working memory or not. And that's why premise 2 jo hai, that is bacterial infection. Aur agar aap pure working memory ko check karoge to kahin par bhi aapko bacterial infection hai is tarah ka symptom nahi dikh raha hai. And that's why we can say that this is not unknown. Ab situation kya ho gaya?
all the premises from rule 1 are not matching with the content of working memory and that's why we cannot fire rule 1. किसी भी रूल को कब फायर किया जा सकता है? किसी भी रूल को हम तब फायर कर सकते हैं जब उसके सारे के सारे premises content of working memory के साथ मैच हो रहे हैं. अभी यहाँ इस पर्टिकुलर रूल में, इस रूल 1 में पहला प्रीमाइस मैच तो हो रहा है लेकिन सेकंड प्रीमाइस मैच नहीं हो रहा है एंड दैट्स व्हाई वी हैव टू लीव दिस रूल. इसको हमें छोड़ देना है एंड वी हैव टू चेक क्या और भी हमारे पास रूल है क्या. तो रिमेनिंग रूल्स वी हैव रूल नंबर 2 एंड रूल नंबर 3 एंड देयरफॉर नाउ वी हैव टू गो टू नेक्स्ट रूल. तो अभी नेक्स्ट रूल कौन सा हमारा? रूल 2. तो रूल 2 क्या है? रूल 2 है इफ द पेशेंट्स टेम्परेचर इज ग्रेटर देन 100 देन पेशेंट हैज फीवर. इस पर्टिकुलर रूल को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक ही प्रीमाइस है दैट इज पेशेंट्स टेम्परेचर इज ग्रेटर देन 100. तो वी हैव टू चेक वेदर दिस पर्टिकुलर प्रीमाइस इज नोन टू वर्किंग मेमोरी. तो प्रीमाइस 1 फ्रॉम रूल 2 इज टेम्परेचर इज ग्रेटर देन 100 एंड दिस पर्टिकुलर प्रीमाइस इज ऑलरेडी अवेलेबल इन वर्किंग मेमोरी. क्यों? क्योंकि पहला जो सिम्टम है वो है पेशेंट टेम्परेचर इज इक्वल टू 102 और यहाँ पे क्या है टेम्परेचर ग्रेटर देन 100. तो क्या ये वाली चीज ट्रू है क्या? यस इट इज ट्रू. अब चेक करेंगे रूल 2 का कोई दूसरा प्रीमाइस है क्या. तो अभी हमने देखा था रूल 2 में एक ही प्रीमाइस है और एक प्रीमाइस टोटली वर्किंग मेमोरी के साथ मैच हो रहा है. फिर हमने कहा था इफ द कंटेंट ऑफ वर्किंग मेमोरी विल गेट मैच विद ऑल द प्रीमाइसेस फ्रॉम अ रूल देन वी हैव टू फायर दैट रूल. अब यहाँ पे एक ही प्रीमाइस है और एक ही प्रीमाइस 100% मैच हो रहा है आपके कंटेंट ऑफ वर्किंग मेमोरी के साथ एंड देयरफॉर हियर वी हैव टू गो फॉर फायरिंग ऑफ रूल 2. तो अभी हम रूल 2 फायर करेंगे. जब रूल 2 फायर करेंगे एट दैट टाइम व्हाट वी हैव टू डू? तो रूल 2 का देन पार्ट जो है क्या है? रूल 2 का देन पार्ट पेशेंट हैज फीवर दिस पर्टिकुलर कंक्लूजन विल गेट एडेड टू द वर्किंग मेमोरी एंड दैट्स व्हाई हमारा कंक्लूजन जो रहेगा वो रहेगा पेशेंट हैज फीवर. और अभी पेशेंट हैज फीवर इस पर्टिकुलर फैक्ट को कंटेंट ऑफ वर्किंग मेमोरी में हमें ऐड करना पड़ेगा. और अभी अगर हम वर्किंग मेमोरी को देखते हैं तो हमारा वर्किंग मेमोरी इस तरीके से दिखेगा. तो आप देख सकते हैं ऑलरेडी प्रीवियस हमारे 3 सिम्टम्स थे जो कि हमें यूजर्स से मिले थे और रीजनिंग परफॉर्म करते हुए हमने एडिशनल फैक्ट यहाँ पे ऐड कर दिया दैट इज पेशेंट हैज फीवर. लेटिंग इट तो दिस इज अबाउट द साइकिल 1. तो नाउ वी हैव टू गो टू साइकिल 2. तो आप देख सकते हैं कि साइकिल 2 के लिए इनपुट जो है उस वक्त वर्किंग मेमोरी के कंटेंट जो है वो टोटल 4 फैक्ट्स है. अब साइकिल 2 में जब जाएंगे तो साइकिल 2 में आपको क्या करना है? तो साइकिल 2 में फिर से जो भी आपके अवेलेबल रूल्स है वो अवेलेबल रूल को क्या फायर कर सकते हैं क्या ये हमें चेक करना. तो ऑलरेडी हम रूल 2 को फायर कर चुके हैं तो अभी रिमेनिंग रूल्स कौन से? रूल 1 एंड रूल 3. तो देयरफॉर आइदर वी कैन स्टार्ट विथ रूल 1 और वी कैन स्टार्ट विथ रूल 3. इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. आप 1 के साथ जा सकते हैं या 3 के साथ जा सकते हैं. मैं यहाँ पे रूल नंबर 3 के साथ जा रहा हूँ एंड दैट्स व्हाई रूल 3 की अगर हम बात करेंगे तो रूल 3 क्या है? If the patient has been sick for a month and the patient has fever, then we suspect a bacterial infection. तो रूल नंबर 3 में दो दो premises है. पहला premise है patient has been sick for a month और दूसरा premise है the patient has fever. तो सबसे पहले चेक करेंगे क्या premise 1 working memory को known है क्या, यानी content of working memory के साथ match हो रहा है क्या. तो premise 1 from rule 3 is sick for a month. एंड सिक ओवर अ मंथ ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट आपके वर्किंग मेमोरी के साथ मैच हो रहा है. आप देख सकते हैं सेकंड फैक्ट सेकंड सिम्टम पेशेंट हैज बीन सिक फॉर 2 मंथ्स एंड दैट्स व्हाई दिस पर्टिकुलर प्रीमाइस 1 फ्रॉम रूल नंबर 3 विल गेट मैच देयरफॉर वी हैव ट्रू. अगर पहला प्रीमाइस मैच हो गया तो देन वी हैव टू गो फॉर द नेक्स्ट प्रीमाइस. रूल नंबर 3 में दूसरा प्रीमाइस जो है दैट इज व्हाट द पेशेंट हैज फीवर. तो पेशेंट हैज फीवर फिर से इस पर्टिकुलर प्रीमाइस को हम चेक करेंगे वर्किंग मेमोरी में है क्या. तो आप देख सकते हैं पेशेंट हैज फीवर अभी अभी हमने ऐड किया हुआ था इन साइकिल नंबर 1 में एंड दैट्स व्हाई दिस पर्टिकुलर फैक्ट और दिस पर्टिकुलर प्रीमाइस विल गेट मैच एंड देयरफॉर नाउ वी कैन से दैट रूल नंबर 3 के सारे प्रीमाइसेस मैच हो रहे हैं. तो नाउ देयर इज अ सिचुएशन व्हेन वी कैन फायर रूल नंबर 3. तो अभी हम यहां पे रूल नंबर 3 को फायर करेंगे. किसी भी रूल को फायर करना इसका मतलब उस पर्टिकुलर रूल का देन पार्ट कंटेंट ऑफ वर्किंग मेमोरी में ऐड करना. तो रूल नंबर 3 का देन पार्ट क्या है? वी सस्पेक्ट अ बैक्टीरियल इंफेक्शन एंड देयरफॉर वी सस्पेक्ट अ बैक्टीरियल इंफेक्शन दिस पर्टिकुलर फैक्ट विल गेट एडेड टू द कंटेंट ऑफ वर्किंग मेमोरी और हमारा वर्किंग मेमोरी कुछ इस तरीके से दिखेगा. तो आप देख सकते हैं रीजनिंग की वजह से अभी हमने दो साइकिल में दो अलग अलग फैक्ट्स यहाँ पे ऐड किए एंड नाउ
we have to go for cycle number 3. So here we have cycle number 3. आप देख सकते हैं prior to cycle number 3 total 5 facts are there into the content of working memory. Already हमारा rule number 2 और rule number 3 fire हो चुका है and therefore now we have to go for rule number 1. क्या हम rule 1 को fire कर सकते हैं क्या? तो check करेंगे rule number 1. तो rule number 1 में total premises कितने? तो rule number 1 में premises है 2. तो 1 by 1 दोनों premises का इसको check करेंगे. तो rule 1 first premises the patient has sore throat. तो patient has sore throat ये particular fact content of working memory के साथ clash हो रहा है क्या? Yes, fact number 3 और symptom number 3 is there and that's why we have value 2. Now we have to go for another premise from rule number 1. तो rule number 1 का another premise जो है वो है we suspect a bacterial infection and that's why premise 2 के अगर हम बात करेंगे we suspect a bacterial infection. तो we suspect a bacterial infection को content of working memory में हम check करेंगे. So we suspect the bacterial infection, this particular fact is already known to the working memory and therefore here value I have to. So abhi humara premise 1 aur premise 2 dono ke dono premises match ho chuke hain. So rule number 1 se sare ke sare premises aapke match ho rahe kya? Yes. And as we have matched all the premises with the content of working memory, isliye abhi hum rule number 1 ko fire kar sakte hain. Iska matlab uska then part hum working memory mein add karenge. So rule number 1 fire karne ke baad then part jo hai that is what the patient has strep throat. The patient has strep throat. This particular conclusion will get added to the working memory and our working memory look like this. So we have seen that cycle 1 mein humne patient has fever this particular fact ko add kiya tha ya fir conclude kiya tha. Abhi suspect ka bacterial infection isko second cycle mein humne conclude kiya tha jabki patient has strep throat this particular fact ko humne cycle 3 mein conclude kiya tha. So finally agar hum dekhenge तो हमारा वर्किंग मेमोरी का कंटेंट कुछ इस तरीके से है. तो फाइनल हमारे पास में टोटल 6 फैक्ट्स जो है वो अवेलेबल है. यहाँ पे आप देख सकते हैं पेशेंट हैज फीवर, वी सस्पेक्ट अ बैक्टीरियल इन्फेक्शन एंड पेशेंट हैज स्ट्रेप थ्रोट. ये 3 फैक्ट्स हमने फॉरवर्ड चेनिंग के थ्रू कंक्लूड किए. जबकि अगर हमारा नॉलेज बेस देखोगे तो नॉलेज बेस में अभी भी हमारे पास 3 रूल है और ये 3 रूल के डिटेल्स कुछ इस तरीके से है. नाउ वी हैव टू गो फॉर द एडवांटेज ऑफ फॉरवर्ड चेनिंग. तो पर्टिकुलरली फॉरवर्ड चेनिंग हम कहाँ पे यूज कर सकते हैं? तो इट वर्क्स वेल व्हेन प्रॉब्लम नेचुरली बिगिंस बाय गैदरिंग द इंफॉर्मेशन एंड देन सीइंग व्हाट कैन बी इंफर्ड फ्रॉम. तो अगर आपके प्रॉब्लम का नेचर ही ऐसा है कि जहाँ पे आप इनिशियल स्टेट से स्टार्ट कर रहे हो और इनिशियल स्टेट से स्टार्ट करने के बाद फिर इंफॉर्मेशन गैदर करते हुए आगे बढ़ते हुए अगर आपको गोल स्टेट फाइंड आउट करना है, इस तरह का नेचर अगर आपके प्रॉब्लम का है तो डेफिनेटली एट दैट टाइम फॉरवर्ड चेनिंग विल बी यूजफुल फॉर अस. सेकेंड, फॉरवर्ड चेनिंग कैन प्रोवाइड अ कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ इन्फॉर्मेशन फ्रॉम ओनली स्मॉल अमाउंट ऑफ डेटा. तो पर्टिकुलरली हम यहाँ पे इनिशियल स्टेट से स्टार्ट करते हैं और इनिशियल स्टेट से स्टार्ट करते हुए उस पर्टिकुलर इनिशियल स्टेट से नेक्स्ट पॉसिबल स्टेट कितने जनरेट कर सकते हैं वो सारे के सारे पॉसिबल स्टेट हम हमेशा जनरेट करते हैं. इसका मतलब एक स्टेट से दूसरी स्टेट पे जाने से पहले टोटल पॉसिबिलिटीज कितनी है ये सारा इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे जनरेट करना होता है एंड दैट्स व्हाई व्हेनेवर वी आर अप्लाइंग अ फॉरवर्ड चेनिंग एट दैट टाइम एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन से काफी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हम जनरेट कर सकते हैं एंड दैट्स व्हाई फॉरवर्ड चेनिंग कैन प्रोवाइड कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ इन्फॉर्मेशन फ्रॉम ओनली स्मॉल अमाउंट ऑफ डेटा. देन फॉरवर्ड चेनिंग इज एन एक्सेलेंट अप्रोच फॉर सर्टेन टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग सच एज प्लानिंग, मॉनिटरिंग, कंट्रोल, इंटरप्रिटेशन एटसेट्रा. ये सारे तरह के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए जनरली हम फॉरवर्ड रीजनिंग या फॉरवर्ड चेनिंग यूज करेंगे. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द डिसएडवांटेजेस ऑफ फॉरवर्ड चेनिंग. तो फॉरवर्ड चेनिंग का पहला डिसएडवांटेज ये है इट मे हैव नो मीन्स ऑफ रिकॉग्नाइजिंग व्हाट सम एविडेंस माइट बी मोर इम्पोर्टेंट देन अदर्स. तो पर्टिकुलरली फॉरवर्ड रीजनिंग जब हम अप्लाई कर रहे हैं और फॉरवर्ड रीजनिंग या फॉरवर्ड चेनिंग अप्लाई करते वक्त एक स्टेट से दूसरी स्टेट की तरफ जब हम मूव कर रहे हैं और दूसरी स्टेट की तरफ मूव करते वक्त अगर हमारे पास मल्टीपल पॉसिबिलिटीज है तो उन मल्टीपल पॉसिबिलिटीज में से हमारे लिए यूजफुल कौन सा रहेगा और कौन सा लेस यूजफुल रहेगा ये आइडेंटिफाई करने वाला कोई मैकेनिज्म हमारे पास नहीं होता. तो देयरफॉर द सिस्टम विल आस्क ऑल पॉसिबिलिटी क्वेश्चंस इवन दो इट मे नीड टू आस्क अ फ्यू क्वेश्चन टू अराइव एट अ कंक्लूजन. तो पर्टिकुलरली किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते वक्त थोड़े से सवाल पूछते हुए इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते थे बट हमें पता नहीं होता है इस पर्टिकुलर मैकेनिज्म में कि किस रास्ते हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा.
हर एक मोड पे जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस हम पूछ सकते हो, सारे के सारे पॉसिबल क्वेश्चंस हम यहाँ पे पूछ जाते हैं, चाहे वो रिलेवेंट हो या फिर इनरिलेवेंट हो, बट फॉरवर्ड रीजनिंग या फॉरवर्ड चेनिंग जब हम अप्लाई करेंगे तो हम सारे के सारे पॉसिबल क्वेश्चंस पूछते वक्त लेस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी यहाँ पे हम पूछ डालते हैं, तो दिस इज व्हाट द डिसएडवांटेज ऑफ दिस फॉरवर्ड चेनिंग। इसी चीज को हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि जैसे पहला सवाल है, डू यू बिलीव यू आर सफरिंग फ्रॉम हार्ट अटैक। तो किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम सॉल्विंग में सपोज हमने इस तरह का सवाल अगर पूछा हुआ है एंड देन वी आर गेटिंग आंसर यस यस, बट फॉरवर्ड चेनिंग मैकेनिज्म ये कहता है कि उस पर्टिकुलर स्टेट पे जितने भी पॉसिबल सवाल है वो आपको सारे पूछने पड़ेंगे। तो हो सकता है कि इमीडिएटली नेक्स्ट सवाल आपका इस तरह का हो, इज योर नोज रनिंग। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं कि पहला सवाल जो है दैट वॉज रिलेटेड टू द हार्ट अटैक, जबकि सेकेंड सवाल जो है दैट इज वॉट इज योर नोज रनिंग। तो यू कैन फाइंड ये दोनों सवालों के बीच में कोई रिलेवेंस ही नहीं है, लेकिन फिर भी अगर फॉरवर्ड चेनिंग अगर हम अप्लाई करेंगे तो फॉरवर्ड चेनिंग अप्लाई करते वक्त इस तरह के इरिलेवेंट सवाल भी हमारे तरह से पूछे जा सकते हैं। तो दिस इज व्हाट द फर्स्ट डिसएडवांटेज ऑफ फॉरवर्ड चेनिंग। देन वी हैव सेकंड डिसएडवांटेज, द सिस्टम में ऑल्सो आस्क अनरिलेटेड क्वेश्चन। कुछ कुछ सवाल ऐसे होंगे जिनकी जरूरत नहीं है, ऐसे भी सवाल हम यहाँ पे पूछ सकते हैं। दो द आंसर टू दिस क्वेश्चंस मे बी इंपॉर्टेंट, इट इज डिसकंसर्टिंग टू यूजर्स टू आंसर द क्वेश्चंस ऑन अनरिलेटेड सब्जेक्ट। बिना काम की चीजों पे भी हम यहाँ पे सवाल पूछ सकते हैं, जैसे कि एग्जांपल है, डू यू हैव हाई टेम्परेचर। सेकंड क्वेश्चन है, हैव यू विजिटेड कश्मीर लेटली। प्रॉब्लम यहाँ पे ऐसा है कि इनिशियल स्टेट से गोल स्टेट तक जाते वक्त इंटरमीडिएट स्टेट पे अगर मल्टीपल पॉसिबिलिटीज अगर आ रही तो हर पॉसिबिलिटी के हिसाब से हमें सवाल यहाँ पे पूछना पड़ रहा है। पहला सवाल है डू यू हैव हाई टेम्परेचर, चलो ठीक है हाई टेम्परेचर वाली बात यहाँ पे हो रही है, बट सेकंड पॉसिबिलिटी के हिसाब से अगर हम सवाल पूछ रहे हैं हैव यू विजिटेड कश्मीर लेटली, तो यहाँ पे दोनों क्वेश्चन के बीच में कोई रिलेवेंस हमको नहीं दिख रहा है, एंड दैट्स व्हाई अनरिलेटेड क्वेश्चंस भी हमें पूछना पड़ता है। दिस इज व्हाट द सेकंड डिसएडवांटेज ऑफ फॉरवर्ड चेनिंग। तो दिस वॉज ऑल अबाउट हाउ टू परफॉर्म फॉरवर्ड चेनिंग इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। थैंक यू।